अस्सलाम वालेकुम अज़ान एनिमल्स पब्लिक। तो आज मैं ले आया हूँ बिल्कुल ब्रांड न्यू गेम प्ले और ये है लिविक मैप का गेम प्ले। एंजॉय करें अज़ान एनिमल्स की पब्लिक इस गेम प्ले को। और अब हम बाबा जी जाएंगे फाइट लेने। देखना अब आप लोग अज़ान एनिमल्स की पब्लिक गेम प्ले और एंजॉय करें गेम प्ले। और अब हम बाबा जी जाएंगे फाइट लेने। मुझे तो मिडिल लग रहा है। मौत को छुएंगे और से वापस आ जाएंगे बाबा जी। मैसेज लिख दो यार। मैसेज लिख दो, ओके बोल दो अगर मिडिल है तो। नहीं तो नो कर दो जी। हाँ वो मिडिल है। पिंग से लगा आजादी सर्वर कौन सा है? मैसेज तो सर्वर कौन सा है? मैसेज लिख दो। मिडिल ईस्ट है, मिडिल ईस्ट। और अब हम जा रहे हैं फाइट लेने अज़ान एनिमल्स पब्लिक। देखना अब आप लोग। Head towards the mark. और यार भी नहीं आई यार। ओ मगर अब हम लैंड करें बाबा जी। Marked a location. और यहाँ पे मैंने की लैंडिंग और हमारे साथ उतरा स्क्वाड बाबा जी अज़ान एनिमल्स पब्लिक। और जिंदगी खतरे में आ गई और यहाँ पे मुझे मिली गया MP45 और यहाँ से मैंने उठाई वेक्टर बाबा जी। और नंबर 2 भाई को डाउन कर दिया। अले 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 सर जी ऐसे तो नहीं मारते सर जी हमारे टीममेट को, ऐसे तो नहीं मार सकते आप। और यहाँ पे मैंने नंबर 2 भाई की जिंदगी बचा ली बाबा जी। Watch out. हमने रिवाइव I किया need a weapon. नंबर 2 भाई को और हम पे रश हो रहा है बाबा जी। और ये आए मामे हिट दे और यहाँ पे मैंने भाई को डाउन किया और नॉक एंड फिनिश किया बाबा जी। और यहाँ पे जिंदगी खतरे में आ गई, मेरी गन लगी थी रिलोड और हमने मौत को छुआ और से वापस आ गए बाबा जी। देखा अपने अज़ान एनिमल्स पब्लिक मैंने किस तरह स्क्वाड गायब कर दिया। और अब वो भागे एनिमी भैया कार की तरफ और मैं यहाँ पे आया हूँ देखने के लिए एनिमी भैया कहाँ पे हैं। और ये मामे हिट गाड़ी लेके भाग रहे हैं और यहाँ पे मेरा किल चुरा लिया गया बाबा जी। और यहाँ पे मुझे डाउन कर दिया गया और नंबर 4 भाई ने मुझे रिवाइव दिया बाबा जी, हमारी जिंदगी बचा ली। और नंबर 3 भाई को पूरा फिनिश किया एनिमी भैया ने, नॉक एंड फिनिश कर दिया। और नंबर 4 भाई को भी नॉक कर दिया और नंबर 2 भाई ने बचा ली जिंदगी बाबा जी। और अब मैंने यहाँ पे रिवाइव किया नंबर 4 भाई को और रिवाइव दे रहा हूँ। अब रिवाइव छूट गया और मैंने यहाँ पे उठाई M416 और अब मैंने किया रिवाइव बाबा जी। और नंबर 2 भाई ऑफलाइन हो गए। और अब इनसे हमारी हो जानी है फाइट बाबा जी एनिमी भैया से। देखना अब आप लोग अज़ान एनिमल्स पब्लिक। और यहाँ पे मैंने उठाई M416 और एनिमी भैया गए घर में और नंबर 4 भाई ने मौत के मुंह में भेज दिया एनिमी भैया को। और यहाँ पे मैंने की हीलिंग बाबा जी, बैंडेजेस मिली थी मुझे 3 और यहाँ पे मैंने की हीलिंग बाबा जी। लूट का नो मजाक बाबा जी। और यहाँ पे मैंने गन चेंज करके एमो उठाई थी और सामने एनिमी भैया बिल्डिंग में। और यहाँ पे मैंने डोर क्लोज किया क्योंकि नंबर 4 भाई को नॉक एंड फिनिश ना कर दें।
यहाँ पे मैं टीपीपी ले रहा था और Let's go. मैंने नंबर 4 भाई को कहा कि आ जाओ रश करें, और यहाँ पे रेड जोन बन गया बाबा जी। और एनिमी भैया ऊपर गए और फायरिंग की उन्होंने हमारे पे, और I got supplies. यहाँ पे मैंने नंबर 4 भाई को एनर्जी ड्रिंक दिया और उनके 2 डाउन हो गए एनिमी भैया के टीममेट्स। और अब रिवाइव दे रहे हैं, माँ में हिट दे, अले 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 सर जी। और यहाँ पे हमने भाई को मौत के मुंह में भेजा और से वापस आ गए बाबा जी। बहुत अच्छी लूट है भाई के पास, बहुत अच्छी लूट करके बैठे हुए हैं ये सारे। और इनको पता नहीं था कि इनको हम मौत के मुंह में भेज देंगे और से वापस आ जाएंगे बाबा जी। और हमने यहाँ पे की लूट और यहाँ पे मुझे मिली है केम। और बाबा जी यहाँ पे मैं एमओ उठा रहा हूँ, 5 की एमओ उठाई मैंने। और अब हम बाबा जी जा रहे हैं और रश करने के लिए, क्योंकि हमें किल निकालने हैं। I'm out. Need ammo. और मैं एमओ मांग रहा हूँ नंबर 4 भाई से कि एमओ दे दो 7 की एमओ मेरे पास बिल्कुल नहीं है, थोड़ी सी एमओ है। और जोन भी बहुत बड़े, एनिमीज भी बहुत कम अलाइव हैं। Supplies. आजान एनिमीज की पब्लिक, एनिमी भैया भी बहुत कम अलाइव हैं। और यहाँ पे नंबर 4 भाई ने मुझे एमओ दी, एमओ उठाई मैंने 7 की। और अब हम जा रहे हैं रश करने। रश करने अब हम जाएंगे। और यहाँ पे मुझे बूस्टर वगैरह नज़र आए और मैंने उठाए बूस्टर और एमओ उठाई थोड़ी सी। और यहाँ पे आगे बॉर्ड भैया कंकर के प्लेयर, यहाँ पे मैंने बॉर्ड भैया को डाउन किया। और नंबर 4 भाई के पास भी आगे बॉर्ड भैया, यहाँ पे मैंने नॉक एंड फिनिश किया बॉर्ड भैया को। और आगे फाइट हो रही है एनिमी भैया की। Let's go. और अब हम जा रहे हैं बाबा जी फाइट लेने। अब हम जा रहे हैं अजान एनिमीज Okay. की पब्लिक। और देखना अब आप लोग, और एनिमी भैया मार के छुप गए कहीं पे। और ये रे ऊपर हाउस में छत के ऊपर है और नंबर 4 भाई फायरिंग कर रहे हैं उनके ऊपर, एनिमी भैया के ऊपर। और ये मामे हिट दे लेट गए और यहाँ पे मैंने भाई को किल कर दिया बाबा जी। और हमने की यहाँ पे भाई की लूट और बहुत अच्छी लूट थी भाई के पास। और अब हम बाबा जी लूट कर रहे हैं, लूट करके अब हम जाएंगे और किल्स निकालेंगे बाबा जी। जो होगा अच्छे के लिए होगा, नाड़क अच्छे के लिए होगा बाबा जी। और यहाँ पे मैंने दूसरी गन उठा ली थी और यहाँ पे मैंने दोबारा उठाई है केम। और अब हम जा रहे हैं बाबा जी रश करने के लिए। Let's go. और यहाँ पे मैंने किया बूस्टर बाबा जी। और अब हम जा रहे हैं दोबारा फाइट लेने। मैं देख रहा था कि एनिमी भैया तो नहीं है पहाड़ी पे और हाउस में। और
मैं आया हाउस में चेक करने आया हूँ कि एनिमी भैया तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे भी नहीं थे बाबा जी। Let's go. और अब हम आगे जा रहे हैं। Form up on me. एनिमी भैया कहाँ पे हो आप? एनिमी भैया हम आपकी बैंड बजाने के लिए आ रहे हैं। एनिमी भैया कहाँ पे हो आप? एनिमी भैया हम तो आ रहे हैं आपकी बैंड बजाने के लिए। एनिमी भैया कहाँ पे हो आप? सर जी। और हम ढूंढी जा रहे हैं एनिमी भैया को। एनिमी भैया कहाँ पे हो आप? सर जी। और एनिमी भैया ने अपनी दे दी लोकेशन बाबा जी। और अब Watch हम out. जा रहे हैं किल करने के लिए एनिमी भैया को। एनिमी up on भैया हम आ रहे हैं आपकी बैंड बजाने के लिए। सर जी रेडी रहिए एनिमी भैया। और यहाँ पे आए भाई साहब और अले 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 सर जी हमने तो आपको देखा ही नहीं था। और यहाँ पे मैंने भाई का क्रेड बना दिया बाबा जी, अजान एनिमस की पब्लिक। और यहाँ पे मैं स्टैंडर्ड मैग ड्रॉप कर रहा था, लेकिन अब हो गया ड्रॉप। और अब रह गए हैं 5 एनिमीज। 5 एनिमीज अलाइव हैं, अजान एनिमस की पब्लिक। और मैंने यहाँ पे किया बूस्टर बाबा जी। बूस्टर करके अब हम जा रहे हैं। एनिमी भैया हम आ रहे हैं आपकी बैंड बजाने के लिए, रेडी रहिए एनिमी भैया। और एनिमी भैया ने ग्रेनेड से नॉक कर दिए बाबा जी। एनिमीज को डाउन कर दिया ग्रेनेड से। और अब हम जा रहे हैं, एक किल कर दिया ग्रेनेड से। और हम यहाँ पे आए। यहाँ पे मैं देख रहा था कि एनिमी भैया तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे भी नहीं थे बाबा जी। और एनिमी भैया कहाँ पे हो आप? सर जी हम तो आपको ढूंढी जा रहे हैं, आप तो मिल ही नहीं रहे एनिमी भैया। और आगे से फायर आएगा अब। और नंबर 4 भाई के पास आए बॉड भैया। बॉड भैया को किल किया नंबर 4 भाई ने। और मैं अब ढूंढ रहा हूँ एनिमी भैया को। और यहाँ पे जिंदगी खतरे में आ गई है अजान एनिमस की पब्लिक। और Enemies ahead. यहाँ पे मैंने अपने टीममेट को मार किया कि यहाँ पे एनिमी भैया है, आ जाओ। और नंबर 4 भाई आ रहे हैं। और एनिमी भैया ने ग्रेनेड करा अब। और यहाँ पे किया ग्रेनेड बाबा जी। और मैं यहाँ पे आ गया पत्थर के पीछे, कवर लिया मैंने। और नंबर 4 भाई ने डाउन किया एनिमी भैया को। अब डाउन किया नंबर 4 भाई ने। और यहाँ पे मैंने की मौली, एनिमी भैया के लग गई पिछवाड़े पे। और
यहाँ पे मैंने दिया डैमेज मॉली से एनिमी भैया को, और यहाँ पे मुझे डाउन कर दिया। बाबा जी जिंदगी खतरे में आ गई है एनोनिमस की पब्लिक। और Watch out! यहाँ पे अब एनिमी भैया मर गए जोन से, और यहाँ पे हमें मिला विनर विनर चिकन डिनर। आपको वीडियो कैसी लगी लाइक शेयर और कमेंट करके बताना एनोनिमस की पब्लिक। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, टेक केयर, बाय बाय। और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसे लगी एनोनिमस की पब्लिक। और ये हम वैसे ही मस्ती कर रहे थे, और अल्लाह हाफिज एनोनिमस की पब्लिक, टेक केयर, बाय बाय।